हलो फ्रेंट्स सागता आपका अपने यूटूब चैनल फिन प्लाइस टेक में फ्रेंट्स हमने पिछले वीडियो में बात करी थी कि आप अपने लोन अकाउंट का सेटलमेंट कितने रुपे में कर सकते हैं लेकिन आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि अगर आप अपने लोन अकाउंट का सेटलमेंट करवाते हैं तो आपको क्या-क्या नुकसान होते हैं और अगर वो जो नुकसान होते हैं क्या हम उसको वापिस से ठीक कर सकते हैं या नहीं तो देखिए सबसे पहले जो नुकसान होगा वो ये होगा कि जब आप अपने account का settlement कर लेंगे तो आपका जो civil report है यानि जो आपकी credit report है उसके अंदर आपके loan account का जो status है वो settled दिखाएगा settled का मतलब आपने पूरा पैसा नहीं भरा है आपने कम पैसे भरकर उस account को settled करवाया है तो उससे क्या होगा कि future में जब भी आपको अगर किसी bank से loan लेना होगा तो वो bank सिधे सिधे आपको मना कर देगी क्योंकि आपका पुराना loan already settled status में दिखाए दे रहा है तो क्या आपको जिंदकी भर loan नहीं मिल पाएगा तो जी ऐसा नहीं है क्योंकि इसका एक solution है कि आपने जो settled किया है जो loan account उसका जो बकाया पैसा है उसको आप फिर से interest के साथ भर सकते हैं इसके लिए आपको वापिस bank के पास जाना पड़ेगा उससे request करने पड़ेगी कि sir मेरा जो पुराना account था जो मैंने settled किया था और उसका जो भी पैसा बाकी रह गया था वो मैं interest के साथ pay करना चाता हूँ तो अगर आप वो पैसा pay कर दोगे तो bank जो है आपको no dues देदेगा जिसमें यह लिखा होगा कि आपका सारा पैसा with interest भर दिया गया है और bank आपका जो settled status है उसको हटा देगा और उसकी जगए closed status कर देगा यानि आपका account पूरी तरीके से interest के साथ close हो चुका है उससे क्या होगा कि एक तो आपका civil score 200-300 point आसानी से बढ़ जाएगा और साथ ही साथ जो भविस्ये में आपको loan मिलने की सम्मावना भी रहेगी तो फ्रेंड्स loan settlement करने से पहले आप यह जरूर ध्यान रखें कि अगर आप settled कर देंगे और बाद में अगर आपकी इस्तिती पैसे चुकाने की नहीं हुई तो आपको भविस्ये में loan भी नहीं मिल पाएगा तो फ्रेंड्स उम्मीद है आपको यह जानकर यह पसंद आई होगी अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर आप हमारी चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए फिर से मिलते हैं नए उडियो में तब तक के लिए धनेवा झाल